गर्मी इतनी ज्यादा बढ़ चुकी है कि इस आदमी ने 22 पंखे लगा रखे हैं। इतने पंखों के बावजूद आदमी को ठंडक नहीं मिल रही। तो फिर आदमी एक बार टब लेकर आता है और पूरा टब बर्फ से लबालब भर देता है और चैन से लेट जाता है। लेकिन गर्मी से बर्फ तुरंत पिघल जाती है। फिर आदमी का कबूतर एक बड़ा फ्रिज लेकर आता है और आदमी को अंदर बिठा देता है। आदमी पूरा ठंडा हो जाता है। लेकिन कबूतर रोता है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।